الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت صدق الله العظيم محترم بزرگوں اور دوستو یہ دنیا ایک دن ختم ہو جائے گی یہ دنیا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک کارخانہ ہے اللہ پاک نے ایک مقصد کے لیے اس دنیا کو بنایا اور جب وہ مقصد پورا ہو جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کو فنا کر دیں گے ایک مرتبہ سور پھونکا جائے گا تو دنیا کے سارے لوگ اور یہ دنیا فنا ہو جائے گی پھر ایک زمانے تک اسی سنسان حالت میں پورا عالم پڑا رہے گا اس کے بعد پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا جس کو نفخہ ثانیہ کہتے ہیں جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا پھر میدان محشر قائم ہوگا لوگ زندہ ہوں گے اور پھر یہ عالم بنے گا اور حساب و کتاب شروع ہوگا اس کو نفخہ ثانیہ کہتے ہیں تو اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کا تذکرہ فرمایا نفخہ اولا کا تذکرہ فرمایا پھر اس کے بعد نفخہ ثانیہ کا تذکرہ فرمایا چنانچہ فرمایا اذا الشمس کورت یعنی جب سور پھونکا جائے گا تو پھر جو حالت رونما ہوگی اس دنیا کے اندر اس کا نقشہ کیا ہوگا اذا الشمس کورت جب سورج بے نور کر دیا جائے گا سورج کی روشنی ختم ہو جائے گی وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ اور ستارے گر پڑیں گے سورج بے نور ہو جائے گا اور ستارے گر پڑیں گے وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ اور پہاڑ چلا دیے جائیں گے اس کی آواز کی ہولناکی سے آتا ہے کہ یہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے روئی کے گالوں کی طرح یہ اڑتے پھریں گے وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ عِشَار کہتے ہیں ان اونٹنیوں کو جو حاملہ ہو نو مہینے دس مہینے کا بچہ پیٹ میں ہو اس کو عِشَار کہتے ہیں اور یہ عربوں کے نزدیک بہت قیمتی چیز سمجھی جاتی تھی بہت زیادہ قیمت اس کی لگتی تھی اور جب دس مہینے کا بچہ پیٹ میں رہتا تھا تو پھر لوگ اونٹنیوں کے پیچھے پیچھے چلا کرتے تھے کہ یہ کہیں ضائع نہ ہو جائے کہیں کوئی چوری نہ کر لے جائے اس لیے کہ یہ بچہ دے گی تو پھر وہ بچہ جو ہوگا ہوگا ہی اس کے علاوہ جو دودھ ہے وہ دودھ بھی بہت ضرورت کی چیز مانی جاتی تھی وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ جب سور کی آواز سے ہولناکی طاری ہوگی تو پھر لوگ اتنے زیادہ گھبراہٹ میں مبتلا ہوں گے کہ اس وقت کا منظر کھینچا گیا ہے وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ کہ دس مہینے کی حاملہ اونٹنیاں بیکار چھوڑ دی جائیں گی وہاں سے لوگ فکریں ہٹا لیں گے گھبراہٹ میں ادھر ادھر دوڑنا شروع کر دیں گے وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ اور جنگلی جانور اکٹھا ہو جائیں گے گھبراہٹ کی وجہ سے جہاں انسان کی آبادی ہے وہاں پر آ کر کے اکٹھا ہو جائیں گے وہ جنگلی جانور وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ اور بحر کی جمع بحر کے معنی سمندر اور دریا وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ اور سمندر بھڑکائے جائیں گے سجیرت کے معنی آتے ہیں آگ لگانا اور بھڑکا دینا اب سمندر بھڑکائے جائیں گے
इसका क्या मतलब, समंदर में तो पानी होता है, आग कैसे भड़केगी। इदा शम्स कुवीरत, जब सूरज बेनूर हो जाएगा तो सूरज और सारे सितारों को और चांद समेत गिरा दिया जाएगा जमीन के नीचे, और नीचे गिरेंगे तो कितना बड़ा सूरज है और क्या है, ये तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा कि ये आग का गोला है। जब वो समंदर में गिरेगा तो सबसे पहला जो नजारा होगा वो समंदर का पानी छेह करके उड़ना शुरू हो जाएगा, उसके बाद सारा पानी जल करके हवा में तब्दील हो जाएगा, फिर उसके बाद वो पूरा का पूरा समंदर ये एक जहन्नम का नक्शा बन जाएगा, ये पूरा का पूरा समंदर जहन्नम का नक्शा बन जाएगा। बुखारी शरीफ में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब क़यामत आएगी तो ये सूरज और चाँद और सितारे ये समंदर के अंदर गिर जाएंगे, सब समंदर में गिर जाएंगे, और एक रिवायत में आता है कि सब जहन्नम में गिर जाएंगे। तो मकसद एक ही है, समंदर में गिरने के बाद वो पूरा का पूरा समंदर तो जहन्नम में तब्दील हो जाएगा, इसलिए कि जितना बड़ा आग का गोला सूरज है समंदर उससे कहीं कम है। वह इदल बिहार सुज्जिरत, और समंदर भड़काई जाएगी, ये नफ़खे उला में होगा, जब पहला सूर फूंका जाएगा तब ये हालत पैदा होगी। वह इदन नफूस जुव्विजत, जब दूसरा सूर फूंका जाएगा तो फिर क्या मंजर होगा, फिर उस वक्त का मंजर ये खींचा गया। वह इदन नफूस जुव्विजत, और हर हर इंसान को अलग अलग जमात में तब्दील कर दिया जाएगा, अलग अलग जमात में तब्दील कर दिया जाएगा, यानी नेक लोगों की जो जमात होगी वो तो होगी ही अलग, बुरों की अलग होगी जमात, उस नेकों में से भी उनके अपने अपने आमाल के हिसाब से अलग अलग जमात बना दी जाएगी। मिसाल के तौर पे कहा जाएगा, जो लोग मुजाहिदीन हैं, जो मुकम्मल जिहाद में जिनकी ज़िंदगी गुजरती थी वो अलग हो जाएं, उनकी एक जमात बना दी जाए, जो मुकम्मल तौर पर मदारिस में दीनी तालीम देते थे उनको अलग कर दिया जाएगा। इस तरीके से जैसे आज के ज़माने में कहा जाए तबलीगी जमात वाले अलग हो जाएं, मदारिस वाले उलमा अलग हो जाएं, जितने अमीर हजरात हैं वो अलग हो जाएं, उसी तरीके से नेक लोगों को अलग अलग जमात में बांटा जाएगा, फिर बुरे लोगों को भी अलग अलग जमात में बांट दिया जाएगा। कहा जाएगा जिनाकार हजरात इस किनारे हो जाएं, जो शराब पीने वाले थे उस तरफ हो जाएं, इस तरीके से बुरों को भी जमात में बांट दिया जाएगा। उसी का तज़किरा है, व इदन नुफूस जुव्विजत, और हर हर जी रूह को, हर हर जान को, हर हर इंसान को अलग अलग जमात में तब्दील कर दिया जाएगा उनके आमाल के एतबार से। व इज़ल मऊदत सुइलत, फिर मैदान महशर कायम होगा। मऊदह कहते हैं जिंदा दरगोर किए जाने वाली बच्चियों को। व इज़ल मऊदत सुइलत बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, उन लड़कियों को जिनको जिंदा कब्र में दफन कर दिया गया उनसे सवाल किया जाएगा, बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, किस गुनाह के पादाश में तुमको कत्ल किया गया। असल सवाल तो उनसे होगा जिन्होंने कत्ल किया है, लेकिन मुखातब उनको किया जाएगा ताकि वो लोग, ऐसे बच्ची थी छोटी बच्ची कि जिनके बाप ही उसको कत्ल कर रहे हैं, अब उनका मुकदमा कौन लेकर के आएगा। वो तो आज की पैदा बच्ची या कल की पैदा बच्ची छोटी मासूम, उसको खबर भी ना होगी कि मैं कत्ल कर दी गई क्या हुआ, और जो मुकदमा उसकी तरफ से ले जाता वो तो बाप ही कत्ल कर रहा है। तो फिर अल्लाह तबारक ताला उसे सवाल करेंगे, बी अय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, किस जुर्म में तू कत्ल की गई, ताकि वो जाहिर हो जाए, मुजरिम जाहिर हो जाए, अल्लाह तबारक ताला खुद उसका जुर्म जाहिर करेंगे। वह इज़ा सुहुफ़ नुशिरत, और नामे आमाल खोल दिए जाएंगे, मैदान महशर कायम होगा और एक एक आदमी का नामे आमाल उसके सामने खोल दिया जाएगा। अब आजकल के वक्त में तो बहुत आसान है, कंप्यूटर के अंदर बहुत सारी चीज़ें इकट्ठा रहती है, बस सिर्फ नाम डालो और उसके बाद क्लिक करो खुल जाएगा उसका पूरा।
तो इसी तरीके से मैदान महशर में एक एक शख्स का वइदा सुहुफ़ नुशिरत, एक एक शख्स का नामे आमाल खोल दिया जाएगा। और फिर वो कैसा आलम होगा, वइदा समाउ कुशितत, और आसमान का पर्दा हटा दिया जाएगा। कुशितत कहते हैं खाल को खींच लेना, जिस तरीके से जानवरों की खाल जब खींच ली जाती है तो अंदर का गोश्त नजर आने लगता है, उसी तरीके से आसमान का पर्दा हटा दिया जाएगा, सारी ऊपर की चीजें नजर आने लगेंगी। वइदा समाउ कुशितत वइदल जहीम सुईरत, नेक लोग अलग किए जाएंगे, बुरे लोग अलग किए जाएंगे। मैदान महशर कायम होगा, बुरे लोग अलग, नेक लोग अलग। बुरे लोग के लिए क्या किया जाएगा, जहन्नम दहकाई जाएगी, उसी का तज़किरा है। वइदल जहीम सुईरत, और जहन्नम दहकाई जाएगी। वइदल जन्नत उज़लिफत, और जन्नत सामने की जाएगी, जन्नत पेश की जाएगी। किसके यहाँ, कुरान पाक में एक जगह है वउज़लिफतिल जन्नतु लिलमुत्तकीन, और जन्नत पेश की जाएगी मुत्तकियों के लिए। बुरे लोगों को के लिए जहन्नम दहकाई जाएगी, और नेक लोगों के लिए जहन्नम पेश की जाएगी। वइदल जन्नतु उज़लिफत अलिमत नफ्सुम मा अहज़रत, फिर हर हर शख्स ये जान लेगा कि क्या लेकर के आया। अलिमत नफसुम मा अहज़रत, जितने लोग वहाँ मौजूद होंगे मैदान महशर में, हर हर शख्स, फमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरह, जिसने ज़र्रे के बराबर भी नेकियाँ की होंगी वो नेकियों को देख लेगा, जिसने ज़र्रे के बराबर बुराइयाँ की होगी वो बुराइयों को देख लेगा। मरने के बाद क्या लेकर के वहाँ पहुँचा है, वो सारा का सामना उसके सारा का सारा उसके सामने आ जाएगा। अलिमत नफसुम मा अहज़रत, अब अल्लाह तबारक व तआला कसम खा करके बयान फरमा रहे हैं कि ये सब जन्नत जहन्नम का नक्शा सामने आ गया, क़यामत का नक्शा सामने आ गया, सूर फूंकने के बाद जब मैदान महशर कायम होगा वो सारी चीज़ें सामने आ गई, इन सब को मद्देनज़र रखते हुए। फला उक्सिमु बिलखुन्नस, अब अल्लाह तबारक व तआला कसम खा रहे हैं, फला उक्सिमु बिलखुन्नस, कसम है उन सितारों की जो आगे बढ़ते बढ़ते पीछे हट जाते हैं। अल जवारिल कुन्नस, फिर चलते रहते हैं फिर किसी खास जगह में जाके छिप जाते हैं। ये कौन से सितारे हैं, ये पांच सितारे हैं, जुहल, मुश्तरी, मिर्रीख, जुहरा, अतारिद। ये पांच सितारे ऐसे हैं जिनको खमसा मुतहय्यरा कहा जाता है। ये कभी आगे के चलते हैं, कभी पीछे के चलते हैं, ऐसे चलते हुए नजर आते हैं, फिर अपने अपने मकाम पे जाकर छिप जाते हैं, जहां से तुलू होते हैं वहां से वहीं पे जाके छिप जाते हैं। फिर कसम खाई अल्लाह तबारक व तआला ने, वल्लैली इज़ा आसास, और कसम है रात की, कसम है रात की जब वो मुकम्मल छा जाए। वस्सुबह इज़ा तनफ्फस, और कसम है सुबह की जब वो आने लगे। इज़ा तनफ्फस, जब वो सांस लेने लगे, यानी जब वो आने लगे, शुरू हो जाए, आना शुरू हो जाए, जब रात की तारीकी मुकम्मल छा जाती है तो अब सिर्फ रात का जाना ही बाकी रह जाता है। फिर उसके बाद रात जाती है तो फिर सुबह का आना बाकी रह जाता है। अल्लाह तबारक व तआला इसकी कसम खाए हैं, खा करके इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि इंसान की जिंदगी, इंसान पैदा हुआ है, पैदा होने के बाद अब वो हरकत करेगा, चलेगा, फिर जहां से आया है वहां पे चला जाएगा। और हिदायत के लिए कुरान पाक आया है, कुरान पाक को के आते ही तारीकियां जो हैं वो छिप जाएंगी। कुरान पाक जब नाजिल हुआ, किस मौके पे नाजिल हुआ, जब मुकम्मल तौर पर जहालत की तारीकियां थी, कोई हिदायत वाला नहीं था, उस वक्त कुरान पाक नाजिल हुआ। उसके बाद कुरान पाक से हिदायत मिलती गई, और वल्लैलि इज़ा आसअस वस्सुबहि इज़ा तनफ्फस, और कसम है सुबह की जब वो आने लगे, जब कुरान पाक नाजिल हुआ तो वहीं से उजाले रोशनी, हिदायत की रोशनी आने लगी। इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम, अब कुरान पाक के बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं, इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम, रसूल कहते हैं कासिद को,
फिरिस्तादा को जो भेजा जाए उसी को पैगंबर भी कहा जाता है, पैगंबर पैगाम ले जाने वाला, या पैगंबर पैगाम ले जाने वाला। लकौलु रसूलिन करीम, यह बाइज्जत कासिद का लाया हुआ कलाम है, ये बाइज्जत कासिद का लाया हुआ कलाम है। बाइज्जत कासिद कौन है? ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम है। ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम लेकर के आए हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। अब कुरान पाक की अहमियत बतलाना, कुरान पाक की हक्कानियत बतलाना मकसूद है। इन्नहु लकौलु रसूलिन करीम ज़ी क़ुव्वतिन, वो क़ुव्वत वाले हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब अल्लाह का कलाम लेके आ रहे थे तो ऐसा नहीं है कि अल्लाह का कलाम जो असल था किसी ने छीन लिया और फिर दूसरा उनको कलाम दे दिया, कोई बड़ा ज़बरदस्त जिन्नात था, काफिर जिन्नात, उन्होंने जिब्रील अलैहिस्सलाम से छीन करके कुरान अपना कलाम दे दिया, ये लेके जाओ इंसानों के पास, ऐसा नहीं है। ज़ी क़ुव्वतिन, वो क़ुव्वत वाले जिब्रील अलैहिस्सलाम हैं। इंद दिल अर्शी मकीन, और इतने अमानतदार हैं। ज़ी क़ुव्वतिन इंद दिल अर्शी मकीन, कि अल्लाह वाले अल्लाह के यहाँ, अर्श वाले कौन हैं? दिल अर्श अल्लाह ताला, अर्श वाले के यहाँ उनका मकाम व मर्तबा है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम इतनी क़ुव्वत वाले बाइज्जत बाकमाल हैं, अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात जो अर्श वाली है उसके यहाँ उनका मर्तबा है। ज़ी क़ुव्वतिन इंद दिल अर्शी मकीन मुताइन सम्मा अमीन, वो इतने बरगुजीदा हैं, इतने सादिक हैं, सच्चे हैं कि मुता है, मुता कहते हैं उस शख्स को जिसकी बात मानी जाए। मुताइन सम्मा अमीन, ये अल्लाह तबारक व ताला के यहाँ, वहाँ पर आसमानों में इनकी बातें मानी जाती हैं। अमीन, ये अल्लाह के नज़दीक अमानतदार हैं। अल्लाह ने जिस तरीके से कुरान जैसे दे दिया, जिब्रील अलैहिस्सलाम मिनवान उसी तरीके से ला के पहुँचा दिए। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की बात आसमानों में मानी जाती है, इसीलिए जब मेराज में रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए तो पहले आसमान पे पहुँचे तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा दरवाज़े खोलो, अल्लाह का महबूब जा रहा है। फौरन फरिश्तों ने दरवाजे खोल दिए। ये क्यों? जिब्रील अलैहिस्सलाम की बात मानी जाती है, मुताइन सम्मा अमीन, वहाँ उनकी बात मानी जाती है और अल्लाह के नज़दीक अमानतदार हैं। ठीक है, जिब्रील अलैहिस्सलाम तो अमीन ठहरे, अल्लाह का कलाम वहाँ से लेकर के आए, मिन वान वही, न तो किसी से खौफ हुआ उनको, न तो अमानत में खयानत किया, क़ुव्वत वाले हैं, न तो शैतान का उस पर हरबा चला कि कोई तब्दील हो जाए कलाम। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास आया तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं? उनके बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया वमा साहिबुकुम बिमजनून, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तुम्हारे साहिब हैं, तुम्हारे साथ हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कहाँ गुजरी है? उन्हीं मक्का वालों के साथ, मक्का वालों के साथ ज़िंदगी गुजरी है, इसीलिए वह साहिबुकुम कहा, और तुम्हारे साहिब जो तुम्हारे साथ ज़िंदगी गुजारने वाले हैं वो मजनून नहीं है। वमा साहिबुकुम भी मजनून, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में तो मशहूर है कि कुफार मक्का क्या कहा करते थे, सादिक और अमीन, सच्चे और अमानतदार हैं। और जब रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कुरान पाक की आयतें सुनाना शुरू किए तो उन लोगों ने क्या कहा कि काहिन है, मजनून है। तो इसी पे फरमाया वमा साहिबुकुम भी मजनून, और जो तुम्हारे साथी मोहम्मद हैं वो मजनून नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब वो मजनून नहीं है तो फिर कहीं ऐसा ना हो कि शैतान ला करके उनको दे दिया हो जिब्रील बन के। लकद रआहु बिल उफुकिल मुबीन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तुम्हारे साथी हैं वो ऐसे हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम को उफुकी मुबीन पे देखा है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मरतबा देखा था जिब्रील अलैहिस्सलाम को। जब उफुकी मुबीन पे देखा है, पहचानते हैं, तो ऐसा नहीं है कि कोई शैतान इबलीस, कोई इबलीस आए और ये जिब्रील बन के ला के दे जाए कुरान, नहीं नहीं, वो उफुकी मुबीन पे देखे हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई, फिर वही का आना बंद हुआ, तकरीबन 2.5 साल तक वही नहीं आई। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हालत
घबराहट की वजह से, बेचैनी की वजह से ऐसी हो गई थी कि गोया ऐसा महसूस होता था कि बस मैं जान दे दूं। तो उसी वक्त आवाज आई, ऐ मोहम्मद। इधर उधर देखा, कोई नजर नहीं आया। फिर कुछ आगे बढ़े, फिर आवाज आई, ऐ मोहम्मद। फिर इधर उधर देखना शुरू किए, हल्का डर महसूस हुआ, अंदर खौफ महसूस हुआ। फिर थोड़ा आगे बढ़े, फिर वैसे ही भयानक आवाज, या मोहम्मद। फिर जब देखा आसमान की तरफ, तब वहीं जिब्रील अलैहिस्सलाम को देखा। देखते ही फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरे ये तो वही हैं जो गारे हिरा में आए थे, जिनको गारे हिरा में जब इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक की आयत नाजिल हुई, उस वक्त जिब्रील अलैहिस्सलाम को जो देखा था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, पहचान लिया कि ये तो वही हैं। तो उसी को कुरान पाक में तज़किरा फरमाया, लकद रआहु बिल उफुकिल मुबीन, कि उफुकिल मुबीन पे देखा है जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को उफुकिल मुबीन पे देखा, पहचान लिया। तो अब जिब्रील अलैहिस्सलाम जो भी कलाम लेकर के रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास आएंगे, अब बीच में कहीं से किसी और की घुसपैठी की गुंजाइश नहीं, वो अल्लाह का कलाम। وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِظَنِينِ। जिस तरीके से पहले के लोग, बादशाह का पैगाम जब लेके जाया जाता था तो फिर रास्ते में कुछ लोग होते, वो कहते ये पैगाम मत पहुँचाना, ये पहुँचाना, ये छोड़ देना, ये पहुँचाना, ये छोड़ देना। तो कुछ पहुँचाते थे, कुछ नहीं पहुँचाते थे। तो ऐसा भी नहीं है, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पूरा का पूरा पहुंचाए। वमा हुआ अलल गैबी बिज़नीन, और वह जो तुम्हारे साहिब यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब की बात बताने में बखील भी नहीं है। बखील किसको कहते हैं कि पूरा का पूरा ले, थोड़ा सा दे, इसी को बखील कहा जाता है। बुख्ल करना कि बहुत ज़्यादा खाने मौजूद हैं और थोड़ा सा खिला रहा है, ये बखील। तो ये गैब की बात बताने में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बखील भी नहीं है। वमा हुआ अलल गैबी बिज़नीन, वमा हुआ बिकौली शैतानिर रजीम, और ये जो कलाम है ये शैतान मर्दूद का भी कलाम नहीं, ये शैतान मर्दूद का भी कलाम नहीं। वमा हुआ अलल गैबी बिज़नीन, वमा हुआ बिकौली शैतानिर रजीम। तो जब इन सारी बातों से ये साफ तौर पे जाहिर हो गया कि ये अल्लाह का कलाम है, सच्चा है, तो अब अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, फ़अयना तज़हबून, ऐ मेरे बंदो कहाँ भागे जा रहे हो तुम। जब सारी बातें सामने आ गई कि ये पैगाम जो अल्लाह की तरफ से आया है और बीच में कहीं से खुर्द बुर्द भी नहीं हुआ है, और जिनके ऊपर नाजिल हुआ है उनकी भी ज़िंदगी तुम्हारे सामने गुजरी है, सादिक अमीन है वो, और वो गैब की बातों को बताने में बुख्ल भी नहीं करते हैं, फ़अयना तज़हबून, कहाँ तुम जा रहे हो, कहाँ भागे जा रहे हो। इन हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन, ये कोई और चीज़ नहीं है, ये सिर्फ अल्लाह की तरफ से क्या है, ये एक नसीहत नामा है सारे आलम के लिए। इन हुआ इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन, ये और कोई चीज़ नहीं है, ये सिर्फ एक नसीहत है। पूरी किताब, पूरा कुरान पाक ये एक नसीहत है, लिल आलमीन, सारे आलम के लिए। जो चाहे नसीहत हासिल करना उसी से हासिल करे। लिमन शाअ मिनकुम अन यस्तकीम, उस शख्स के लिए तुम में से जो सही रास्ते पर, सीधे रास्ते पे चलना चाहे। नसीहत तो सारे आलम के लिए है, लेकिन जो सीधे रास्ते पे चलना चाहे वो इसके अंदर गौर करे और कुरान पाक को समझे और सही रास्ते पे चले और इस्लाम कबूल करे। वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, और ये मत समझिए कि हाँ हम चाहेंगे तो सीधे रास्ते पे आ जाएंगे। अगर हमारी ज़िंदगी मनमानी गुजरी है, हम नफ्स के ख्वाहिशात पर अमल कर रहे हैं और अमल करते करते इस हद तक पहुँच चुके हैं कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये ऐलान हो चुका, ख़त्म आला समी वक़लबी वजाल आला बसर ही गिशावा, कुरान पाक में है, अफर आई तमन तखद इलाहु हवा, क्या तुमने देखा जिन्होंने ख्वाहिश नफ्स पे अमल किया। मन इत्तखज़ इलाहु हवा, जो ख्वाहिश नफ्स को अपना माबूद बना लिया।
वह अज़ल्लहुल्लाहु अला इल्म, फिर अल्लाह इल्म के बावजूद भी उसको गुमराह कर दिए। वह ख़त्म अला समी, और अल्लाह ने उसके कान पे मुहर लगा दी। वह कल्बी, और उसके दिल पे मुहर लगा दी। वह जाल अला बसरी गिशावा, और उसके आँखों पे पर्दा डाल दिया। फमन यहदीही मिन बादिल्लाह, तो अब अल्लाह चैलेंज करेंगे कि मेरे बाद अब कौन है जो उसको हिदायत दे ले। जब इंसान नफ्स परस्ती में मुबतला होता है, मनमानी अमल करता है, तो अमल करते करते इस हद तक पहुंच जाता है कि अब हिदायत का दरवाज़ा बंद हो जाता है। फिर अपनी नज़रों से देखता है, इबरत वाली चीज़ें देखता है, लेकिन उसके बाद भी नहीं मानता। अपने कान से सुनता है नसीहतें, उसके बाद भी कबूल करने के लिए दिल तैयार नहीं होता, इसलिए कि हर चीज़ पे उसके मुहर लग चुकी होती है। जिस तरीके से अबू जहल पे मुहर लग चुकी थी। एक मरतबा एक शख्स आया अबू जहल के पास, और उसने कहा कि तुम्हारे यहाँ एक झूठा नबी पैदा हुआ है, मैंने सुना है। तुमने कहा अरे झूठा मत कहना उसको, कौन कह रहा है अबू जहल, कह रहा उसको झूठा मत कहना, मेरे सामने का पैदा आज तक कभी एक बात भी उसकी झूठी मैंने नहीं पाई, तो फिर कैसे वो झूठा। कहा अरे तब तुम क्यों नहीं मान लेते उनको नबी। तो कहा कि मैं नहीं मानता, मैं अगर मान लूँगा तो फिर अरब की नौजवान लड़कियाँ क्या कहेंगी, कहेंगी कि अबू जहल वो सरदार था, वो भी फिर गया, तो ये क्या है। सब कुछ मालूम था, कान से नसीहतें सुन रहा था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू जहल की हिदायत के लिए 100 बार गए हैं, तो 100 बार नसीहत सुना है, लेकिन मनमानी नफ्स की ख्वाहिशात पे अमल करते करते इस हद तक पहुंच चुका था कि हिदायत का दरवाज़ा बंद हो चुका था। इसी को अल्लाह पाक ने फरमाया लिमन शाअ मिनकुम अन यस्तकीम, उस शख्स के लिए हिदायत की चीज़ है कुरान पाक, नसीहतनामा है, जो सीधे रास्ते पे चलना चाहे। वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, यानी कोई तुम लोग नहीं चाह सकते, तुम लोग अगर चाहो सीधे रास्ते पे चलना तो ये भी अल्लाह की तौफीक ही होगी, तो चाहोगे। वमा तशाऊन, नहीं चाहोगे, इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, मगर जबकि अल्लाह चाहे, जो सारे आलम का रब है, सारे आलम का रब अल्लाह अगर चाहे तौफीक दे तो हमारे अंदर ख्वाहिश पैदा होगी सीधे रास्ते पे चलने की। अगर अल्लाह ना चाहे, अल्लाह की तौफीक नहीं हुई, तो फिर हम सीधे रास्ते पे नहीं चल सकते। कुरान पाक किसी के ऊपर बैंड नहीं लगा। अब आजकल दुनिया के किसी मजहब वाला हो यूट्यूब में कुरान पाक की तफसीर लगाए और सुनना शुरू कर दे, लेकिन कौन, जिसको अल्लाह चाहेगा वही नसीहत कबूल करेगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको कुरान पाक से पूरा पूरा फ़ायदा उठाने की तौफीक नसीब फरमाए। आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربي اغفر وارحم انت خير الراحمين اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء اللهم انا نسالك خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم لا اله الا هو الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا ضرا إلا كشفته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ऐ अल्लाह हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा। ऐ परवरदिगार बेशक हम खताकार हैं, सियाहकार हैं। ऐ अल्लाह हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह हमने गुनाह कबीरा भी किए, गुनाह सगीरा भी किए। ऐ अल्लाह हमारे हर छोटे बड़े गुनाहों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह हमने छिपके भी गुनाह किए, खुल्लम खुल्ला भी गुनाह किए। ऐ अल्लाह तबारक व तआला हम गुनाहों में डूबे हुए हैं। ऐ परवरदिगार हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह हम कम इल्म हैं। ऐ अल्लाह अपने गुनाहों की भी हमें पूरी पूरी खबर नहीं है। ऐ अल्लाह बहुत गुनाह कर कर के भूल गए हैं, लेकिन ऐ परवरदिगार तेरे इल्म में हमारे सारे गुनाह हैं। ऐ अल्लाह हमारे सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह हमारे सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। ऐ परवरदिगार हमको पाक व साफ़ फरमा। ऐ अल्लाह नेक अमाल की तौफीक बख्श दे। ऐ परवरदिगार बेशक तेरी तौफीक के बगैर हम कोई अमल नहीं कर सकते। ऐ परवरदिगार नेक अमाल की तौफीक नसीब फरमा दे। ऐ अल्लाह अब हमसे दीन का काम ले ले। ऐ परवरदिगार हमसे दीन का काम ले ले। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह तबारक व तआला हम तेरे दीन के मोहताज हैं। ऐ अल्लाह यह दीन, ऐ अल्लाह यह दीन हमारा मोहताज नहीं। ऐ अल्लाह तू इस दीन को किसी भी तरीके से ज़िंदा रख सकता है। ऐ अल्लाह सबब के दर्जे में हमको कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह सबब के दर्जे में हम सबको कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह हम सब दुनिया की मोहब्बत दिलों में लिए फिरते हैं। ऐ परवरदिगार दुनिया की मोहब्बत लेकर हम कैसे जन्नत में जा सकते हैं। ऐ अल्लाह हमारे दिलों में तब्दीली पैदा फरमा दे। ऐ अल्लाह दुनिया की मोहब्बत निकाल के दीन की मोहब्बत पैदा फरमा। ऐ अल्लाह अपनी मोहब्बत पैदा फरमा। ऐ परवरदिगार अपनी मोहब्बत हमारे दिल के अंदर पैदा फरमा दे। ऐ अल्लाह ठंडे पानी से भी ज़्यादा अपनी मोहब्बत पैदा फरमा। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका हुब्बक व हुब्ब मन युहिब्बुक वल अमल अल्लज़ी युबल्लिगुना हुब्बक। अल्लाहुम्मा जाल हुब्बक अहब्ब इलैना मिन अनफुसिना व मिन अमवालिना व मिन अल माइल बारिद। ऐ परवरदिगार, ऐ अल्लाह तू हमारा महबूब बन जा। ऐ अल्लाह कुरान से मोहब्बत करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह दीन से मोहब्बत करने वाला बना दे। ऐ परवरदिगार सारे आलम में हिदायत का ज़रिया बना दे। ऐ अल्लाह तबारक व तआला पूरे आलम के अंदर जितने लोग गुनाहों में मुबतला हैं, ऐ अल्लाह तू सबको गुनाहों से निकाल के ऐ अल्लाह नेक अमल की तौफीक बख्श दे। ऐ अल्लाह गुनाहों की गंदगी से निकाल के ऐ अल्लाह ताआत की सफाई में, ऐ अल्लाह ताआत की सफाई में मुंतकिल फरमा। ऐ परवरदिगार, ऐ अल्लाह पूरे आलम के अंदर हिदायत की हवा चला दे। ऐ अल्लाह पूरे आलम के अंदर हिदायत की हवा चला दे। ऐ अल्लाह जो लोग दीन के और इस्लाम के दुश्मन हैं, ऐ परवरदिगार अगर तू चाह जाए तो उन लोगों को भी हिदायत दे सकता है। ऐ परवरदिगार उन लोगों को भी हिदायत दे दे। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह तबारक व तआला जिन लोगों के मुकद्दर में हिदायत नहीं है, ऐ अल्लाह ऐसे रोड़ों को चुन चुन कर हलाक फरमा दे। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह तबारक व तआला ऐसे रोड़ों को ऐ अल्लाह चुन चुन कर हलाक फरमा। ऐ परवरदिगार दुनिया को गंदगी से पाक फरमा दे। ऐ परवरदिगार इस पूरी दुनिया को गंदगी से पाक फरमा दे। ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह तबारक व तआला हम में से जो मरीज़ हैं, ऐ अल्लाह शिफाए कामिला व आजिला मुस्तमिल्ला से नवाज दे। ऐ अल्लाह जो मोहताज हैं, जो परेशान हाल हैं, ऐ अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे। ऐ परवरदिगार जो लोग गुनाहों में डूबे हुए हैं, ऐ अल्लाह उनको गुनाहों से निकाल कर ताआत की तौफीक पैदा फरमा। ऐ अल्लाह तबारक व तआला जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के उम्मती होने के सदक़े में ऐ अल्लाह जो कुछ दुआएं मांगी गई हैं, ऐ अल्लाह अपने फ़ज़्ल करम से कबूल फरमा ले। सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।